हिकअप रात भर जागकर ड्रैगन की पूंछ के लिए पंख बनाता है। सुबह होते ही हिकअप अपने कंधे पर मछलियों से भरी टोकरी लेकर ड्रैगन के पास जाता है। वो टोकरी जमीन पर रखकर पैर से पलट देता है और ड्रैगन मछलियां खाने के लिए टोकरी की तरफ बढ़ता है। जैसे ही ड्रैगन मछलियों में मुंह डालता है, उसमें से एक ईल निकल आती है, जिससे ड्रैगन गुस्सा हो जाता है। तभी हिकअप तुरंत उस ईल को निकालकर दूर फेंक देता है और ड्रैगन मजे से मछलियां खाने लगता है। इसी दौरान हिकअप चुपके से ड्रैगन के पीछे जाकर उसकी पूंछ में पंख लगाने की कोशिश करता है, लेकिन ड्रैगन बार बार अपनी पूंछ सरकाता रहता है। अंत में हिकअप उसकी पूंछ पर बैठकर पंख लगा देता है। पंख लगते ही ड्रैगन उड़ जाता है और हिकअप को भी अपने साथ उड़ा ले जाता है।